वालेकुम दोस्तों, ये हमारा दूसरा राउंड की स्टार्टिंग और ये हमारा महमूद भाई अपने प्रोफेशनल काम में मसरूफ़। ये हमने गुज्जे वाले से थोड़ा चारा उठाया है, उसको छांटी कर रहे हैं। हम लोग का सफ़र हो रहा है भाई रात। ये है गुलाम पाल, न्यू गुलाम खतरी। हाँ तो गाइज़ हमें एक ट्रॉलिंग पर स्ट्राइक हुई है। देखें ये मछली कल घुमा दिया सलमान। अंदर बस सीधा कर थोड़ा, बस। घुमा घुमा घुमा। हाँ ले राजे, अब आया। हाँ तो गाइज़ ये मछली माशाल्लाह नमूदार होने वाली है सतह आब पर। ये देखें गाइज़, वाले पे कोई भरोसा नहीं होता है क्या आ गया। तो उल्टा आ रहा है। अबे गोर है भाई, पे लगा हुआ है राजे। हाँ तो बड़े प्यार से खिलाना पड़ेगा ना। तीसरी के बाद वरना वो ही डरने लग गया। मैं मार दूंगा पानी के अंदर। हाँ भाई ये सुरमई पे माशाल्लाह फाउल लगा हुआ है और ये फाउल हुक है। राजा भाई तानते हुए और माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त तरीके से तान लिया है। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, सलमान को एक स्ट्राइक हुई है ट्रॉलिंग पर। ये मछली तान रहे हैं। इस तरफ मैं हूँ, टेंशन नहीं। हाँ तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह ट्रॉलिंग पे हमें एक और स्ट्राइक हुई है। अभी देखें क्या आता है इंशाल्लाह। तो राजा भाई इंतज़ार में खड़े हुए हैं, बस जैसे ही आए उसे निकलें इंशाल्लाह। हाँ सलमान मछली तानना है। गल घुमा, बस तैयार है। हाँ भाई घूमना सही है माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह गाइस, ये देखें आप अल्हम्दुलिल्लाह
एक और माशाल्लाह माशाल्लाह। ट्राई हमारे सफ़ेद कुंद की। प्लस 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 ये देखो माशाल्लाह से भाई, सलमान इसे अनहुक कर रहे हैं। बेहतरीन साइज़ है माशाल्लाह से। ये देखें आप, ये रमपाला लगा हुआ है। सलमान इसमें से रमपाला निकाल रहे हैं, आप गाइस देख सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये समंदर की सूरत हाल है। और हम देख सकते हैं आप, ये हमारी हैंडलाइन फिशिंग की टीम बैठी है माशाल्लाह पूरी। हाँ भाई, हाँ तो राजा भाई क्या सूरत हालात हैं? अबे आरिफ भाई गाड़ी हवा तो कल परसों आने वाली थी, रिपोर्ट तो नहीं दिया यार। ये देखो सारे कुक्कड़ बन के पीछे बैठे। हवा की रिपोर्ट तो थी राजा भाई, कल की थी ना। ना सलमान, तुम्हारा क्या मसला है? बहरहाल अल्लाह पाक आसानी करे। बाकी अल्लाह बेहतर करेगा। हाँ काका, हाँ गुलाम, तुम्हारा क्या मसला चल रहा है? आप कुछ बोल रहे हो, आप कुछ बात कर रहे हो? खामोशी से बैठे हुए हो। सबकी बोलती बंद हाँ मुन्ना, तुम्हारा क्या हाँ डाडा, अल्लाह है भाई, अल्लाह मालिक, बेशक बेशक। गाइस ये देखें आप लोग, गरम की सूरत हाल। हवा बहुत हाई नोट की है इस वक्त। ये हमारी पूरी टीम बैठी हुई है क्योंकि शिकार इस वक्त हो नहीं सकता है। बाकी ये देखें आप, घोड़े की सूरत हाल और पानी की सूरत हाल। ये वरम देखें।